हेलो गाइस। तो आप सब लोग इंजन नॉइज़ का सॉल्यूशन मिला कि नहीं उसका अपडेट पूछ रहे थे। तो 20 तारीख को मैंने बाइक ले आई थी, लेकिन फिर उसके बाद 22 तारीख को फिर बाइक मैंने सर्विस सेंटर पे दे दी, क्योंकि एएसएम का कॉल भी आया था। उनने बोला कि अब उनके अंडर पे बाइक बनेगी, तो बाइक अभी वहीं पे है। उनने बोला था कि 1 हफ्ते के अंदर बाइक 100% बन जाएगी। अभी देखते हैं कि आगे क्या होता है। अभी भी वही पार्ट्स चेंज करेंगे, एक-एक करके सारे पार्ट्स। फिर उसके बाद देखते हैं क्या सॉल्यूशन निकलता है। अभी प्रोसेस चल रही है। तो आगे जो भी अपडेट होगा गाइस, तो मैं इसी चैनल पे अपलोड कर दूंगा वीडियो, तो आप लोग चेक कर लेना। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।